चौथा बाब। तौबा के लिए बुलाहट। ऐ इस्राएल, अगर तू वापस आए, खुदावंद फरमाता है, अगर तू मेरी तरफ वापस आए और अपनी मकरूहात को मेरी नजर से दूर करे तो तू आवारा न होगा। और अगर तू सच्चाई और अदालत और सदाकत से जिंदा खुदावंद की कसम खाए तो कौमें उसके सबब से अपने आप को मुबारक कहेंगी और उस पर फख्र करेंगी, क्योंकि खुदावंद यहूदा और यरूशलेम के लोगों को यूं फरमाता है कि अपनी उफ्तादा जमीन पर हल चलाओ और कांटों में तुखम रेजी न करो। ऐ यहूदा के लोगों और यरूशलेम के बाशिंदों, खुदावंद के लिए अपना खतना कराओ, हाँ, अपने दिल का खतना करो, ताना हो कि तुम्हारी बदआमाली के बाइस से मेरा कहर आग की मानिंद शोलासन हो और ऐसा भड़के कि कोई बुझा न सके। यहूदा पर हमले का खतरा। यहूदा में इश्तहार दो और यरूशलेम में इसकी मनादी करो और कहो कि तुम मुल्क में नरसिंगा फूंको, बुलंद आवाज से पुकारो और कहो कि जमा हो कि हसीन शहरों में चलें। तुम सयून ही में झंडा खड़ा करो, पनाह लेने को भागो और देर न करो, क्योंकि मैं बला और हलाकत शदीद को शमाल की तरफ से लाता हूं। शेर बब्बर झाड़ियों से निकला है और कौमों के हलाक करने वाले ने कूच किया है। वो अपनी जगह से निकला है कि तेरी जमीन को वीरान करे, ताकि तेरे शहर वीरान हों और कोई बसने वाला न रहे। इसलिए टाट ओढ़कर छाती पीटो और वावैला करो, क्योंकि खुदावंद का कहरे शदीद हम पर से टल नहीं गया। और खुदावंद फरमाता है, उस वक्त यूं होगा कि बादशाह और सरदार बेदिल हो जाएंगे और काहिन हैरत ज़दा और नबी सरासीमा होंगे। तब मैंने कहा, अफसोस आए खुदावंद खुदा, यकीनन तूने इन लोगों और यरूशलेम को यह कहकर दगा दी कि तुम सलामत रहोगे, हालांकि तलवार जान तक पहुंच गई है। उस वक्त उन लोगों और यरूशलेम से ये कहा जाएगा कि बियाबान के पहाड़ों पर से एक खुश्क हवा मेरी दुख्तरे कौम की तरफ चलेगी, उसाने और साफ करने के लिए नहीं, बल्कि वहां से एक नहायत तुंद हवा मेरे लिए चलेगी। अब मैं भी उन पर फतवा दूंगा। यहूदा दुश्मनों के निर्गे में। देखो, वो घटा की तरह चढ़ आएगा, उसके रथ गिर्द बांध की मानिंद और उसके घोड़े उकाबू से तेज तर हैं। हम पर अफसोस कि हाय, हम गारित हो गए। ऐ यरूशलेम, तू अपने दिल को शरारत से पाक कर, ताकि तू रिहाई पाए। बुरे ख्यालात कब तक तेरे दिल में रहेंगे? क्योंकि दान से एक आवाज आती है और इफ्राइम के पहाड़ से मुसीबत की खबर देती है। कौमों को खबर दो, देखो, यरूशलेम की बाबत मुनादी करो कि मुहासरा करने वाले दूर के मुल्क से आते हैं और यहूदा के शहरों के मुकाबिल ललकारेंगे। खेत के रखवालों की मानिंद वो उसे चारों तरफ से घेरेंगे, क्योंकि उसने मुझसे बगावत की। खुदावंद फरमाता है, तेरी चाल और तेरे कामों से ये मुसीबत तुझ पर आई है। ये तेरी शरारत है, ये बहुत तल्ख है, क्योंकि ये तेरे दिल तक पहुंच गई है। यर्मिया अपने लोगों के लिए गम करता है। हाय मेरा दिल, मेरे पर्दाए दिल में दर्द है, मेरा दिल बेताब है, मैं चुप नहीं रह सकता, क्योंकि ऐ मेरी जान, तूने नरसिंगे की आवाज और लड़ाई की ललकार सुन ली है। शिकस्त पर शिकस्त की खबर आती है, यकीनन तमाम मुल्क बर्बाद हो गया। मेरे खैमे नागहां और मेरे पर्दे एक दम में गारत किए गए। मैं कब तक ये झंडा देखूं और नरसिंगे की आवाज सुनूं? फिल हकीकत मेरे लोग अहमक हैं, उन्होंने मुझे नहीं पहचाना। वो बेशऊर बच्चे हैं और इम्तियाज नहीं रखते, बुरे काम करने में होशियार हैं, पर नेकोकारी की समझ नहीं रखते। आने वाली तबाही की रोया। मैंने जमीन पर नजर की और क्या देखता हूँ
کہ ویران اور سنسان ہے، افلاک کو بھی بے نور پایا۔ میں نے پہاڑوں پر نگاہ کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ وہ کانپ گئے اور سب ٹیلے متزلزل ہو گئے۔ میں نے نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ کوئی آدمی نہیں اور سب ہوائی پرندے اڑ گئے۔ پھر میں نے نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ زرخیز زمین بیابان ہو گئی اور اس کے سب شہر خداوند کی حضوری اور اس کے قہر کی شدت سے برباد ہو گئے، کیونکہ خداوند فرماتا ہے کہ تمام ملک ویران ہوگا، تو بھی میں اسے بالکل برباد نہ کروں گا۔ اسی لیے زمین ماتم کرے گی اور اوپر سے آسمان تاریک ہو جائے گا، کیونکہ میں کہہ چکا، میں نے ارادہ کیا ہے، میں اس سے پشیمان نہ ہوں گا اور اس سے باز نہ آؤں گا۔ سواروں اور تیر اندازوں کے شور سے تمام شہری بھاگ جائیں گے، وہ گھنے جنگلوں میں جا گھسیں گے اور چٹانوں پر چڑھ جائیں گے، سب شہر ترک کیے جائیں گے اور کوئی آدمی ان میں نہ رہے گا۔ تب اے غارت شدہ، تو کیا کرے گی؟ اگرچہ تو لال جوڑا پہنے، اگرچہ تو زری زیوروں سے آراستہ ہو، اگرچہ تو اپنی آنکھوں میں سرما لگائے، تو ابس اپنے آپ کو خوبصورت بنائے گی۔ تیرے عاشق تجھ کو حقیر جانیں گے، وہ تیری جان کے طالب ہوں گے، کیونکہ میں نے اس عورت کی سی آواز سنی ہے جسے درد لگے ہوں، اور اس کی سی دردناک آواز جس کے پہلا بچہ پیدا ہو، یعنی دختر سیون کی آواز، جو ہانپتی اور اپنے ہاتھ پھیلا کر کہتی ہے، ہائے قاتلوں کے سامنے میری جان بے تاب ہے۔